नमस्कार मी प्रवीण कांबळे महाराष्ट्र न्यूज नेटवर्क मध्ये आपल्या सर्वांचे सरसे स्वागत करतो मी आज उत्तम समुद्र किनारा या ठिकाणी उभा आहे आणि आपण पाहत आहात या ठिकाणी जे आहे मच्छीमार सर्व जमलेले आहेत आणि याच ठिकाणी एक नाला जो आहे तो ओपन आहे आणि त्या नाल्याच्या माध्यमातून घाण पाणी येतो आणि संपूर्ण या या, या शहरातील जे उत्तम गाव गावचे जे रहिवासी आहेत त्यांना त्याचा त्रास होतो ज्या उत्तन गावामध्ये केव्हाच कॅन्सरचे पेशंट भेटत नव्हते परंतु आता या ठिकाणी कॅन्सरचे पेशंट भेटत आहेत हा विषय कुठेतरी मार्गी लावावा म्हणून आमदार प्रताप सरनाईक यांनी या ठिकाणी विजिट देऊन याचं पाहणी केलेली आहे जो नाला ओपन आहे तो लवकरात लवकर बांधण्यात येईल असं मीराभांदे शहराचे आयुक्त संजय काटकर यांनी या ठिकाणी सांगितलेलं आहे या, या पाहणी धोराच्या माध्यमातून बाळासाहेब ठाकरे कला दालन याचंही लवकरात लवकर उद्घाटन होईल तसेच या ठिकाणी लोकर अजून एक प्रश्न होता एक समुद्र समुद्र किनाऱ्याच्या बाजूला जे मच्छीमार जे आहेत त्यांचाही या ठिकाणी न्याय करण्याचा प्रयत्न आमदार प्रताप सरनाईकने शंभर टक्के करण्याचं या ठिकाणी खाते दिलेलं आहे चला तर मग पाहूया या विषयावरील बातमी नमस्कार जय अनेक वर्षापासून मासळीचा व्यवसाय करतात आणि दहा वर्षातून दहा महिने फक्त त्यांना हा व्यवसाय करायची संधी उपलब्ध होते परंतु ह्या उत्तम उत्तम पाली डोंगरी परिसरामध्ये जो डम्पिंग ग्राउंडचं पाणी आहे ते घाण पाणी समुद्रात शिरल्यामुळे मासे आता तिकडे आणि उतरवासियांना आजाराला सामोरं जावं लागतं त्यामुळे आज असा निर्णय झाला आयुक्त श्री संजय काटकर साहेब यांना मी या ठिकाणी सगळ्या मच्छीमारांच्या विनंतीवरून घेऊन आलो त्यांनी आश्वासन दिलं की डोंगरी चा जो डम्पिंग ग्राउंड आहे त्या उतरचं जे डम्पिंग ग्राउंड आहे तिकडनं येणारे जे घाण पाणी आहे ते बंद करण्याबाबत करून त्यांनी सूचना संबंधित अधिकाऱ्यांना द्यायचं आश्वासन दिलेलं आहे त्याचबरोबर डम्पिंगचा जो कचरा आहे तो इतरत्र भरणीसाठी वापर वापरलं जाऊन आ, त्या ठिकाणी भरणी जास्त होणार नाही याची काळजी घेण्याच्या सूचना सुद्धा ते संबंधित अधिकाऱ्यांनी ते पाणी कसं बंद होईल आणि त्याचबरोबर जो बंधारा आहे त्या बंधाराचं काम सुद्धा मी तर त्या संबंधित का सांगून काम थांबवलंय परंतु भविष्यामध्ये सुद्धा ते होऊ नये यासाठी आम्ही लोकप्रतिनिधी म्हणून प्रयत्न करणार आहोत आणि प्रामुख्याने सिटी सर्वेचा जो गेल्या अनेक वर्षापासूनचा प्रलंबित प्रश्न आहे तो सुद्धा राणे सर्वेअर आहे त्या राणे सर्वेअरच्या माध्यमातून सोडवण्याचा आमचा प्रयत्न आहे

यूज करके जो गंदा पानी है वो आ, खेती बाड़ी पे या हमारे जो पेड़ पौधे उनको वापर के ये पानी यहाँ पे नहीं आए इसके लिए कमिश्नर साहब एक कंसल्टेंट अपॉइंट करके राज्य शासन के माध्यम से एक स्कीम आ, आ, एक स्कीम का वापर करने वाले जिसकी वजह से इन लोगों को बहुत सहूलियत मिली स्वर्गीय शिवसेना प्रमुख आदरणीय बाला साहब ठाकरे कला दलन का निर्माण बहुत जोरों से मेरा भैन्द्र प्लेस गोल्डन एस्ट परिसर में हो रहा है और आप सभी लोग जानते हैं कि पिछले छः सात सालों से मैं ये जल्दी से जल्दी वास्तु होनी चाहिए इसलिए शासन के पीछे था साथ ही में हमारे महापालिका प्रशासन के पीछे लग रहा था और वास्तु तो ये अभी करीबन बहुत बड़े पैमाने पे सत्तर प्रतिशत काम इसका हो गया मगर चौथी बार अभी साइट विजिट जब भी कर रहा तो टाइम के ऊपर टाइम प्रशासन के माध्यम से मिल रहा था कुछ कमियाँ कॉन्ट्रैक्टर के माध्यम से थी कुछ कमियाँ डिजाइन के माध्यम से थी कुछ कमियाँ कॉन्ट्रेक्टर के माध्यम से बड़े पैमाने पे हो रही थे तो उसके ऊपर हमारे कमिश्नर साहब है संजय काटकर जी उन्होंने बहुत ही अच्छा प्रयास किया और जल्दी से जल्दी वास्तु कैसी पूरी होगी इसके लिए वो कोशिश कर रहे हैं बहुत ही मीटिंग्स ले रहे हैं और साथ ही में अभी उन्होंने मुझे आखिरी का वायदा किया है क्योंकि तो 30 अगस्त तक आ, ये वास्तु पूरी हो जाएगी वो उनका वायदा है क्योंकि तो राज्य के मुख्यमंत्री आदरणीय एकनाथ शिंदे जी भी यहाँ पे आके गए जब ये वास्तु का निर्माण हो रहा था तो उन्होंने भी प्रशंसा की कि बहुत भव्य और अच्छी वास्तु इस शहर के लिए हो रही है बहुत बड़ा योगदान होगा इस वास्तु का और आप जानते हो कि राज्य के मुख्यमंत्री बनने के बाद मैं जब भी उनके पीछे लग रहा था तो पहले तो नगर विकास मंत्री थे तभी ये आरक्षण बदल के हमने अपनी बिल्डिंग का था और लास्ट में जो कॉन्ट्रैक्ट निकाला है वो लास्ट में कॉन्ट्रैक्ट किए इंटीरियर का और कुछ जीवन चरित्र के बारे में जो बाला साहब के चीजें हैं उसके बारे में है तो ये हमने जो 31 अगस्त की जो लाइन डेडलाइन सेट की है वो कॉन्ट्रैक्ट के तहत है और 31 तारीख तक ये काम खत्म होना चाहिए मैं सन्मान्य आमदार साहब के माध्यम से गुजारिश करूँगा कि वो मुख्यमंत्री साहब की अगर पाँच तारीख की पाँच सितंबर की तारीख ले लेते हैं तो उस दिन इसका लोकार्पण भी हम कर पाएंगे उत्तर परिसर में ये यहाँ के मछुआरे ने मेरे पास जो कंप्लेन की थी मैंने कमिश्नर हमारे काटकर साहब से बात की थी तो यह खुद यहाँ पे आए बात ऐसी है की उत्तर के का पूरा जो पानी है गंदा पानी वो समुंदर में जाता है और उसकी वजह से उत्तर वासियों को बहुत तकलीफ होती है यहाँ पे बहुत गंदा स्मेल भी आता है उनका तो कहना है की कैंसर के पेशेंट गाँव में बहुत बड़े पैमाने पर पे बढ़ गए और दात खुजली खड़ू जैसे भी बीमारियां हर घर में है तो तो ये पानी की वजह से वो तकलीफ हो रही है वो तो मछली है वो मछलियाँ मिलती नहीं है उनको क्योंकि मछलियाँ भी मर के वो प्रदूषण की वजह से खराब हो जाती है इसलिए वो भी मछुआरे का जो मेन व्यवसाय है उस पे बहुत बड़े पैमाने पे कटौती आने लगी और उनको आ, जो उनका पूरा का पूरा खानदान उसके ऊपर चलता है वो भी आ, अभी बंद हो गया क्योंकि पैसा मिलता नहीं है मच्छी बेचने के लिए मच्छी नहीं मिलती है और साथ में वो भंधारा बनाया है वो भंधारे की वजह से जो मछली सुखाने के लिए जगह नहीं मिली है क्योंकि पानी अंदर आता है तो ऐसी बहुत सारी कंप्लेट थी कट्टर साहब ने अभी सब सर्वे किया और जो मेन तो जो डम्पिंग ग्राउंड का गंदा पानी है वो बंद करके डंपिंग का जो कचरा है वो दूसरी जगह पर शिफ्ट करके भराव के रूप में उसका वापर करने का जो हमने प्रपोजल रखा था वो भी कमिश्नर साहब ने एक्सेप्ट किया है इसलिए उनको मैं धन्यवाद देता हूँ क्योंकि उत्तर वासियों की बहुत सालों से ये मांग थी उत्तर के साथ साथ डेंगरी पाली गाँव की मांग थी वो मांग अभी आज कमिश्नर साहब ने एक्सेप्ट करके उसके ऊपर तुरंत कार्रवाई करने का आश्वासन दिया है महाराष्ट्र राज्य के मुख्यमंत्री सम्मानीय सिंह विधानसभा के क्षेत्र के विधायक सम्मान्य श्री प्रताप सरनाईक साहब इनके माध्यम से इस शहर में जो शहर की समस्या है वो सुलझाने के लिए बहुत सारे प्रोजेक्ट्स में पैसा आया हुआ है उस प्रोजेक्ट पे काम चल रहा है हमारा डंपिंग ग्राउंड का जो भी माइनिंग का प्रोजेक्ट था उस कॉन्ट्रैक्टर को हम ब्लैकलिस्ट करने उसको हम हटा देने वाले हैं और नए कॉन्ट्रैक्टर अपॉइंट कौं करने वाले हैं अभी हमने जो लिक्वेड की समस्या देखी है वो सही समस्या सही है उस समस्या का समाधान ढूंढने के लिए कंसल्टेंट का अपॉइंटमेंट और प्रोजेक्ट सॉरे प्रोजेक्ट का इम्प्लीमेंटेशन ये दोनों चीजों के लिए हम सरनाईक साहब के माध्यम से मुख्यमंत्री जी को विनती करके फंड लाने वाले हैं और मुझे आशा है कि ये जो प्रॉब्लम बढ़ती जा रही है वो कम होगी आपके माम इंफॉर्मेशन के लिए बात बोलता हूँ कि शहर में कचरा ना आए इसलिए ये कचरे पे प्रोसेसिंग के लिए हमने चार प्रोजेक्ट चालू कर दिए हैं। मैकेनिकल कमेटी के चार प्रोजेक्ट है आठों प्रोजेक्ट के लिए सम्मानी सरनाक साहब ने सम्मानी सिंधे सर को विनती करके उनसे फंड लाया है और ये मुझे कॉन्फिडेंस है कि अगले छह महीने में कम से कम दो सौ टन कचरा सरना साहब के माध्यम से और मुख्यमंत्री के आशीर्वाद से हमारे मीराबंद शहर में प्रोसेस होगा तो ये यह कचरा यहाँ जैसे कम आ जाएगा तो ये कचरे की समस्या यहाँ की कम हो जाएगी रही चीज़ की जो लिगेसी वेस्ट है वो लिगेसी वेस्ट को जो कॉन्ट्रैक्टर हमने अपॉइंट किया था वो काम नहीं कर पाया है तो उसका कॉन्ट्रैक्ट रेप करके हम नए कॉन्ट्रैक्टर को देने वाले हैं और जो लिचट की समस्या है उसके लिए हम कंसल्टेंट के काम करने